हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको 2 होममेड रेमेडी बताऊंगी जो कि हमारे गले में दर्द, खांसी, नज़ला, जुखाम और टॉन्सिल्स इन सब चीज़ों में फ़ायदा करेंगी। आजकल रेनी सीजन चला हुआ है तो इसमें बहुत सी बीमारियां लगी हुई हैं, तो उनमें हमें ये 2 रेमेडी बहुत फ़ायदा करेंगी। मेरे ये घरेलू नुस्खे आपको इन सब बीमारियों में बहुत आराम दिलाएंगे। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। फ्रेंड्स, हम अपने चूल्हे पर फ्राई पैन रखेंगे और उसमें 1 गिलास पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद हम इसमें अब हम इसमें ऐड करेंगे सिनेमन यानी कि दालचीनी पाउडर। ये दालचीनी स्टिक में भी आती है, हम लोग इसको डेली में यूज़ करते हैं, चाय में, खाने में। तो मैं इसका पाउडर बना के रखती हूँ, तो इसमें मैंने 2 चम्मच। अब इसमें दूसरी चीज़ हमें क्या डालनी है, 1 इंच अदरक का टुकड़ा। अदरक के टुकड़े को हम इसमें ग्रेट करके डालेंगे। पानी को बना के हम पूरे दिन के लिए स्टोर भी करके रख सकते हैं ताकि ये 2-3 बार चल जाए। अभी हमें क्या करना है, इस पानी को अच्छे से खोलने देना है। अभी हमारा पानी बहुत अच्छे से खोल रहा है, तो इसको एक बार हम चम्मच से इस तरह से चलाएंगे ताकि इसमें सारी प्रॉपर्टीज दोनों चीजें की अच्छी तरह से ऐड हो जाए। इसको कम से कम हमें जब ये पानी थोड़ी देर बाद हल्का ठंडा हो जाए तो इसको हम 1 कप में छान लेंगे और इसको हमें सिप सिप करके पीना है। घूंट, मतलब जिसको घूंट बोलते हैं ना, घूंट से। ये हमारे गले को बहुत आराम करेगा। गले में हमारे सूजन होगी, इन्फेक्शन होगा, उस सभी चीज से हमें फायदा करेगा। मैं ये नहीं बोलती आप मेडिसिन ना खाएं, आप मेडिसिन भी खाएं, लेकिन ये हमारे होममेड घरेलू उपाय हैं जिससे कि आपको कोई नुकसान भी नहीं होगा और आपके गले को बहुत आराम मिलेगा। गला खुलता चला जाएगा। आप इसको दिन में 2-3 बार पिए तो इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। अब मैं आपको एक दूसरी रेमेडी बताऊंगी, जिसके लिए फिर से हमें 1 गिलास पानी लेना है। और इस पानी को हमें केवल गुनगुना करना है, तेज गरम नहीं करना, गुनगुना करना है बस। गुनगुना ही किया है क्योंकि ज्यादा तेज से हम गरारे नहीं कर सकते ना, इसलिए। अब मैं इस पानी को कप में डाल के, ग्लास में, कप में, जैसे भी आपको लगे, डालने के बाद इसमें 1 चम्मच और फिर 1 और चम्मच, 2 चम्मच लगभग इसमें नमक ऐड करूंगी और इससे आपको गरारे करने हैं। ये मैंने इसमें सेंधा नमक डाला है। आपके पास सेंधा नमक ना हो, फिटकरी हो, तो आप फिटकरी भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये सब चीजें हमारे गले की स्वेलिंग को दूर करती हैं, हमारा गला खोलती हैं। इसको जब हम गरारा करें, कम से कम इस पानी को 40 सेकंड अपने गले में रोके, उसके बाद इस पानी को कुल्ला कर दें और इस पानी को तब तक सिप करके गरारे करें तब तक ये पानी पूरा खत्म ना आ जाए। इसको हमें दिन में 2-3 बार गरारे करने हैं इसी तरह से पानी में। तो फ्रेंड्स, मैंने आज आपको 2 चीजें बताई हैं, एक तो नमक का पानी जिससे हमें गरारे करने हैं, और दूसरा ये काढ़ा जो कि मैंने जिंजर और सिनेमन से बनाया है। ये दोनों ही चीजें आपको गले के इन्फेक्शन में और सूजन में आराम करेंगी। जिन छोटे बच्चों को टॉन्सिल है उनको भी हम ये अप्लाई कर सकते हैं, दे सकते हैं, उनको भी इससे बहुत आराम मिलेगा। लेकिन मेडिसिन जरूर लें, वो दोनों ही चीजें अपनी जगह काम करेंगी।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें। और जो फ्रेंड्स मेरे नए हैं, जो मेरी वीडियोस लाइक करते हैं, देखते हैं और उन्होंने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे आपको मेरी अपकमिंग वीडियो मिलती रहे।